मंगलपुर गांव में एक तालाब था, बहुत पुराना, चौड़ा और गहरा। चारों ओर पीपल, बरगद, नीम और जामुन के घने पेड़ थे। बरसात में जब पानी ऊपर तक भर जाता तो तालाब मानो सागर बन जाता। मगर उस तालाब के किनारे ही एक टूटी फूटी झोपड़ी थी, घास फूस और मिट्टी की दीवारों से बनी, जिसकी छत हर बारिश में टपकती रहती थी। उस झोपड़ी में रहता था रुपेश, जिसकी उम्र कोई 40 साल के आसपास रही होगी। उसके बाल समय से पहले ही सफेद होने लगे थे, चेहरे पर गहरी झुर्रियां उभर आई थीं, मगर उसकी आंखों में अब भी सपनों की वही पुरानी चमक बाकी थी। लगातार बारिश के कारण उसके पास कोई काम नहीं था। उसकी पत्नी रूपाली अक्सर बीमार रहती थी। बेटा टीटू, जिसकी उम्र केवल 8 साल थी। टीटू की आंखों में भी अपने पिता जैसे ही सपने थे कि एक दिन उनका भी अच्छा घर होगा, माँ कभी बीमार नहीं पड़ेगी और पिता के चेहरे पर हमेशा मुस्कान रहेगी। रात का समय था, बारिश लगातार गिर रही थी। ठंडी हवा झोंकों की तरह झोपड़ी में घुस रही थी। रूपाली खांस रही थी। रुपेश ने मन ही मन कहा, हे ईश्वर, अगर इस तालाब किनारे मुझे भी कभी एक पक्का घर दे देते तो मैं भी मेरे परिवार के साथ चैन से सो पाता। इस फूस की झोपड़ी में हर साल बरसात में यही हाल होता है। कब कोई दिन ऐसा आएगा जब मेरी रूपाली सुख से सोएगी। उसने दीवार पर टंगे अपने कपड़े के थैले को देखा, जिसमें बस कुछ सिक्के थे, महीने भर की कमाई का बचा खुचा हिस्सा। न कोई जमीन, न कोई खेत, सब कुछ बरसों पहले बीमारी में बिक चुका था। अब तो बस यही तालाब किनारे की सरकारी जमीन थी, जहाँ उसने झोपड़ी बना रखी थी। कोई भी दिन ऐसा आ सकता था जब सरकारी आदमी उसे भगा सकते थे, मगर फिर भी तालाब के पानी में उसे अपना बचपन दिखता था, जब उसके पिता उसे कंधे पर बैठाकर यहाँ मछली पकड़ने लाते थे। बारिश की बूंदें छत से टपक टपक कर मिट्टी के फर्श पर गिरती और कीचड़ बन जाती, मगर रूपाली के होठों पर हल्की सी मुस्कान थी। उसने धीमे स्वर में कहा, जानते हो, जब तुम पास बैठते हो ना, तो ये टपकती छत भी महल जैसी लगती है। ये दीवारें टूटी हो या चूल्हा बुझा हो, पर जब तुम साथ होते हो ना, तो लगता है जैसे सारी दुनिया हमारे कदमों में है। मुझे कुछ नहीं चाहिए, बस तुम्हारा साथ चाहिए। एक दिन जब मैं नहीं रहूंगी, तब भी तुम ऐसे ही मजबूत बने रहना। बस एक दुआ है भगवान से, तुम्हें भले ही बहुत ज्यादा दौलत न दे, मगर एक पक्का घर दे दे जहाँ तुम बिना डर के चैन से सो सको। ये बारिश की बूंदें सिर पर गिरे तो ठंडक लगे, डर ना लगे। बस भगवान से यही चाहती हूँ। रुपेश की आंखें भर आईं। उसने चुपचाप भगवान से